गाइस मैंने लिया है ब्यूटीफुल सा नेकलेस, आप देख सकते हैं। और ये मैंने क्यों लिया है आपको कुछ ही देर में पता चलेगा। आप बने रहे इस ब्लॉग के साथ। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर पुराने सब्सक्राइबर तो शेयर कीजिएगा। अब मेरा ये नेकलेस आप देख के बता भी सकते हैं कि आपको ये नेकलेस कैसा लगा। मिलते हैं आपसे थोड़ी देर के बाद। उनको चाबी दे दो। ये दाम नहीं, चुनौती है। 100 ग्राम जीरा सिर्फ 50 रुपए में। 8% ओनली। तू उधर जाना, खोलना पापा गेट। सो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं। ये पकड़ना ये शगुन का लिखा हुआ अंदर डाल दो, बाद में मांग कर तो गाइस हमें यहाँ पे जाना है। ये वाला विवान को लेना, पकड़ को विवान को जो है फोटो को बहुत टाइम लगेगा। मैसेज चाहिए थे आप? अच्छा वो ऊपर जाने के लिए। मैं को जानता नहीं, हम पहले आ गए। पहले आ गए, लेट आए हैं। सब आ गए हैं भाई। ये क्या है? सो गाइस अभी हम आ चुके हैं। अरे यार Hey guys, once again welcome back to my YouTube channel राधा फैमिली ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों को चलिए आज के ब्लॉग की बात खूबसूरत सी इवेंट रुद्राक्षा के साथ। Hopefully you all enjoy. I'm also taking Sapada soon. So this is my daughter Sanji and all coverage on behalf of her. Thank you so much. हमारी भी ये आज ये रुपये रिपोर्ट और भेजना भेजना हो जाएगा। अभी गाइस यहाँ पे यहाँ का व्यू ऐसा है। नमस्ते। मालूम हो तो साथी चलाए तो मैं मालूम हो तो साथी चलते हैं। अभी नहीं है, अभी मॉकटेल पियोगे? ठंडा है यार, इतना ज़्यादा ठंडा नहीं पीना। इसमें पूरी बर्फ है। अरे ये वाला भी। हाँ आप पी लो। हाँ बुढ़िया से मिलो, बुढ़िया से मिलो। अभी तो भाई गंगा जी गुलानी जी अभी तो गए। अभी वाजपेयी जी मिले गए को। मैंने
देख ले तेरा हॉस्ट लेट आ रहे, हॉस्ट लेट आ रहे। आज तो मेरी बहन है, आज तो प्यार करती हूँ। ओए हेलो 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 हाय। तो दोस्तों ये है बेसिकली एंट्रेंस, जहाँ आप देख सकते हैं फर्स्ट फ्लोर में रिसेप्शन है प्रज्ञा विश्वदीप, और ये जो गोवा में शादी हुई थी वहाँ से लिया हुआ गया फ़ोटो है जब जयमाला हो जाती है। और डेट देख सकते हैं दिसंबर 8, 2024 को, होस्टेड बाय जौहरी फैमिली। इस तरीके से कुछ एंट्रेंस है, हालांकि प्रॉपर अभी ये बहुत खूबसूरत है। एंड आई लव रियली दैट, आई लव रियली लव दैट प्लेस, है ना। और वहाँ चल रहा है देखो एज़ यूजुअल इसके पापा का फ़ोटो शूट कुछ इस तरीके से। ये देखो आप यहाँ देख सकते हो, देखो देखो ये देखो ये देखो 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 ये देखो।
तेरे लिए ही तो
तो ये हमने कार के लिए दे दिया है, अब हमारी कार अपने आप आने वाली है। अरे काट देगा, सच में काट देगा। अरे सब तुम मजे ही ले रहे हो, काट देगा वो। मजे मजे सब उसके तो गे। अरे बहुत अच्छे होते हैं। अरे बच्चा है, उसको क्या पता। वो देख वो मजे ले रहा है। विमान फोन दे दे पापा को। यहाँ पे भी आ गया था वो डॉगी। नहीं तो गाइस हमारी गाड़ी आ चुकी है। सो गाइस फाइनली हम आ गए हैं और अब हम ये हमारे इतना सारा कॉटन में से थोड़ा सा कॉटन मैं लूँगी। कॉटन नहीं है और ये आयुर्वेद। इससे हम करेंगे अपना मेकअप क्लीन और अपना रियल चेहरा दिखाएंगे। साची सेइंग, इसके बाद हमारा रियल चेहरा दिखाएंगे, है ना। अभी तो इस तरीके से है कुछ। बहुत गंदी लग रही है मम्मी, सच बता रही हूँ। अभी फोटो खींचोगी और इंस्टा की रील में डाल दोगी। ये एटीट्यूड नहीं है, देख रहा एटीट्यूड। कोई एटीट्यूड नहीं है। ऐसे डाले देख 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 देख, मुझे ये चीज पसंद है।